कहीं आपको भी बच्चों की खराटे क्यूटनेस तो नहीं लगती? क्या आप भी उन पेरेंट्स में से तो नहीं है जिन्हें लगता है कि उनका बच्चा खराटे लेते हुए बहुत क्यूट लगता है? तो प्लीज पेरेंट्स अलर्ट हो जाइए। बच्चों की खराटों को क्यूटनेस समझ के इग्नोर मत करिए। बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि इस स्थिति में आपके बच्चे का एयरवे ब्लॉक हो रहा हो। चांसेस हो कि उसे एडिनॉइड्स यानी कि नाक के पीछे भी एक टॉन्सिल हो, नाक की हड्डी टेढ़ी हो, या फिर नाक के आगे जो इंफीरियर टर्मिनेट होता है जिसमें सूजन हो गई हो, जिसकी वजह से प्रॉपर उसको एयरवे, उसका सिस्टम जो है ठीक से नहीं खुल रहा हो, उसे सांस लेने में तकलीफ हो रही हो। तो ऐसी स्थिति में जरूरी है कि आप अपने ईएनटी डॉक्टर से कंसल्ट करिए।